हेलो दोस्तों, इन्फिनिक्स का एक फ़ोन आया है। इसमें चार्जिंग नहीं हो रही है। अभी चेक कर लो। चार्जिंग नहीं हो रही है। पावर ऑफ। इसका ढक्कन पूरी तरह टूट रखा है। बैक पैनल को ध्यान से खोलना पड़ेगा। इसके अंदर पत्ता होता है। ये देखिए, ये खुल गया। एक बार इसको साफ करते हैं पहले। इसमें डस्ट बहुत है। इसकी प्रिंट नहीं दिख रहे हैं साफ। थोड़ा हम पेट्रोल लेके इसको साफ करेंगे अच्छे से। ये हमने इसका जैक निकाला है। पेंट दोबारा बनाए हैं।
कर दोगे ना? हेलो, मैं तेरे व्हाट्सएप में ना कुछ सामान पे चल के सांभ के रखी थी कि मैं अपना फोन ठीक कराने लगा, ठीक है?